ਦਿਸਾਈ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਸੈਕਟਰੀ ਰਾਸ ਰਾਨੀਆ ਜੀ ਨਿਰਮਲ ਕੈਰਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੇਵਾ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਿੰਸ ਰਾਸ ਰਾਨੀਆ ਜੀ ਯੰਗ ਬ੍ਰਿਗੇਡ ਦੇ ਯੂਥ ਕਾਂਗਰਸ ਮਹਿਲਾ ਕਾਂਗਰਸ NSUI ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਨੇ SC ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਲੀਗਲ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਇੰਟਰ ਤੇ ਹੋਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੀਡਰ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਦਾ ਵਰਕਰ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣ ਤੇ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਜੀ ਆਇਆਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਰਟ ਰੱਖਣਾ ਸੋ ਸਾਡੇ ਦੋ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਬਲਾਕ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਉੱਠ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਭਾਰਤ ਭੂਸ਼ਣ ਆਸ਼ੂ ਜੀ ਤਿੰਨ ਵਾਰ ਉਹ ਕੌਂਸਲਰ ਰਹੇ ਨੇ ਲਗਾਤਾਰ ਲੁਧਿਆਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ MLA ਬਣੇ ਫਿਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਾਜਾ ਪ੍ਰਿੰਟ ਜੀ ਬਲਾਕ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੇ ਆਈ ਯੂਥ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਔਰ ਮੈਂ ਬੜੇ ਮਾਣ ਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਆਦਰਣੀ ਰਾਹੁਲ ਜੀ ਨੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਯੂਥ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਬਾਗਡੋਰ ਸੰਭਾਲੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ਾਲ ਰਿਹਾਨ ਕਰਕੇ ਦਿੱਤੀ ਸਰਦਾਰ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਜੀ ਆਇਆਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੈਲਕਮ ਕਰਨਾ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਾਡੇ ਹਰੀਸ਼ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਕਾਂਗਰਸ ਕਮੇਟੀ ਔਰ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਕਾਂਗਰਸ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਰਗ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਰਾਜਾ ਪ੍ਰਿੰਟ ਜੀ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਬਾਗਡੋਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲੀ ਹੈ ਇਹ ਇੱਕ ਵਰਕਰ ਦਾ ਹੱਕ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਕਿ ਵਰਕਰ ਨੂੰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਇੱਕ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਕਾਰਜਕਰਤਾ ਵਰਕਰ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਵਾਸਤੇ ਆਦਰਣੀ ਸੋਨੀਆ ਜੀ ਰਾਹੁਲ ਜੀ ਪ੍ਰਿਯੰਕਾ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਔਰ ਸਾਡੀ ਸੁੱਚੀ ਹਾਈਕਮਾਨ ਔਰ ਸਾਡੇ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਇੰਚਾਰਜ ਹਰੀਸ਼ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਉਸ ਵੇਲੇ ਗਿੱਦੜ ਬਹਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 2012 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤਣਾ ਆਸਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਸੀ 2012 ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 2017 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਰਹੇ ਔਰ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ 21 ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਤਾਰ ਤੀਸਰੀ ਵਾਰ ਗਿੱਦੜ ਬਹਾਰ ਤੋਂ ਭਾਰੀ ਬਹੁਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਆਦਰਣੀ ਸ਼੍ਰੀਮਤੀ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯੂਥ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਕਮਾਨ ਸੰਭਾਲੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਕਾਂਗਰਸ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਕਮਾਨ ਦੇਣੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਨੌਜਵਾਨ ਜੁਝਾਰੂ ਔਰ ਵਰਕਰ ਸਾਥੀ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਜ਼ਮੀਨ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਕਾਰਜਕਰਤਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿ ਹਰ ਕਾਰਜਕਰਤਾ ਦਾ ਸੁੱਖ ਦੁੱਖ ਪਤਾ ਔਰ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਾਰਤ ਭੂਸ਼ਣ ਆਸ਼ੂ ਜੀ ਜੋ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਜ਼ਮੀਨੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਬਲਾਕ ਤੋਂ ਕੌਂਸਲਰ ਬਣ ਰਿਹਾ ਕੌਂਸਲਰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਨੂੰ ਰੀਪ੍ਰਜੈਂਟ ਕਰਨਾ ਤਿੰਨ ਵਾਰ ਲਗਾਤਾਰ ਕੌਂਸਲਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ MLA ਔਰ ਮਿਨਿਸਟਰ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਡਿਪਟੀ ਜਿਹੜਾ ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਲਾਇਆ ਸੋ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਕਤ ਨਾ ਲੈਂਦਾ ਹੋਇਆ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅਦਬ ਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਨਿਮਰਤਾ ਸਹਿਤ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਸ੍ਰੀ ਭਾਰਤ ਭੂਸ਼ਣ ਆਸ਼ੂ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਿਆਨ ਸਾਰੇ ਲੀਡਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਸਾਰੇ ਵਰਕਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦਾ ਵੈਲਕਮ ਕਰਨਗੇ ਪਰ ਮਾਦਣੀ ਸ੍ਰੀ ਭਾਰਤ ਭੂਸ਼ਣ ਆਸ਼ੂ ਜੀ ਸਾਡੇ ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਆ ਥੋੜਾ ਰਾਹ ਬਣਾ ਦੋ ਯਾਰ ਦਿਸ ਵੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਸ੍ਰੀ ਹਰੀਸ਼ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਦਿੱਤੀ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਰੇ
ਸਾਬਕਾ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬਾਨ, ਐਮਐਲਏ ਸਾਹਿਬ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ, ਸਾਰੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬਾਨ, ਅੱਜ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣਾ ਕਾਰਜ ਸੰਭਾਲਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰਧਾਨ ਲਾਉਣ ਦਾ ਜੋ ਸੁਭਾਗ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ, ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਆਪ ਦਾ ਉੱਥੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ। ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਕਾਂਗਰਸ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸ੍ਰੀਮਤੀ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਦਾ, ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਦਾ, ਪ੍ਰਿਯੰਕਾ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਦਾ, ਅੱਜ ਕਾਂਗਰਸ ਜਿਸ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ, ਬੜਾ ਚੈਲੰਜਿੰਗ ਟਾਸਕ ਵੜਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਪਾਇਆ। ਜਦੋਂ ਵਰਕਰ ਥੋੜਾ ਮਯੂਸੀ ਦੇ ਆਲਮ ਚ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਉਸ ਮਯੂਸੀ ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੀਆਂ ਜੋ ਨੀਤੀਆਂ ਉਹਨੂੰ ਨਾਲ ਜੋੜਦੇ ਹੋਏ ਵਾਪਸ ਉਸ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨੋ ਸ਼ੌਕਤ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਸਾਡਾ ਪਹਿਲਾ ਕੰਮ ਰਹੇ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਕਾਂਗਰਸ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਚ ਕੋਈ ਵਿਅਕਤੀਗਤ ਬ੍ਰਾਂਡਿੰਗ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਸਿਰਫ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਝੰਡਾ ਬੁਲੰਦ ਹੋਵੇ। ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕਾਂਗਰਸ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਚ ਵਰਕਰ ਨੂੰ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਕੋਲ ਨਾ ਪਹੁੰਚਣਾ ਪਵੇ, ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਵਰਕਰ ਦੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੇ। ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਘੜਨੀਆਂ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਕਾਇਦਾ ਵਰਕਰ ਦੀ ਔਰ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਹੋਵੇ। ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ ਉਹਦੇ ਚ ਛੋਟੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਰਾਏ ਦੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਹੋਏ। ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਸਾਰੇ ਸੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਦੇ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਾਈਡੈਂਸ ਦੀ, ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਥ ਦੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਕੀਨ ਦਿਲਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਚ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਤਨਦੇਹੀ ਨਾਲ ਮਿਹਨਤ ਕਰਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਵਾਪਸ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਉਚਾਈਆਂ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਜਿੱਥੇ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹਦੀ ਉਹ ਹੱਕਦਾਰ ਹੈ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਆਖਦਾ ਤੇ ਸਾਰੇ ਸੀਨੀਅਰ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ ਇਹ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰਦਾ ਵੀ ਆਪਣੀ ਗਾਈਡੈਂਸ ਸਾਡੇ ਤੇ ਬਣਾਈ ਰੱਖਿਓ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਕੀਨ ਦਿਲਵਾਉਣਾ ਅਸੀਂ ਜੋ ਉਮੀਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਮੇਰੇ ਤੇ ਲਾਈਆਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਪੂਰੇ ਉਤਰਨ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਧੰਨਵਾਦ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਪਰਮਾਦਰਣੀ ਸ਼੍ਰੀ ਭਾਰਤ ਭੂਸ਼ਣ ਆਸ਼ੂ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਪ੍ਰਤੀ ਆਪਣੀ ਵਚਨਬੱਧਤਾ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਨਗੇ। ਆਦਰਣੀ ਸ਼੍ਰੀ ਭਾਰਤ ਭੂਸ਼ਣ ਆਸ਼ੂ ਜੀ। ਮੈਂ ਭਾਰਤ ਭੂਸ਼ਣ ਆਸ਼ੂ ਵਚਨਬੱਧ ਹਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਕਾਂਗਰਸ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵਜੋਂ ਮੈਂ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸੰਵਿਧਾਨ ਪ੍ਰਤੀ ਪੂਰੀ ਨਿਸ਼ਠਾ ਰੱਖਾਂਗਾ ਅਤੇ ਪੂਰੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਦੇਸ਼ ਪੰਜਾਬ ਸੂਬੇ ਦੇ ਹਰ ਹੱਕ ਦੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਰਾਖੀ ਕਰਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਵਾਸੀਆਂ ਪ੍ਰਤੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਅਤੇ ਨਿਸ਼ਠਾ ਰੱਖਾਂਗਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਤੀ ਕੋਈ ਈਰਖਾ ਅਤੇ ਦਵੇਸ਼ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਅਮਨ ਸ਼ਾਂਤੀ, ਭਾਈਚਾਰਕ ਸਾਂਝ, ਚੰਗੇਰੇ ਵਾਤਾਵਰਣ ਅਤੇ ਆਰਥਿਕ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਲਈ ਹਰ ਪੰਜਾਬ ਵਾਸੀ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਭਰਪੂਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਵਾਸੀਆਂ ਵਿਰੁੱਧ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵਧੀਕੀ ਖਿਲਾਫ ਸਾਂਝੀ ਆਵਾਜ਼ ਚੁੱਕਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਸਭ ਧਰਮਾਂ ਦਾ ਆਦਰ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਾਂਗਾ। ਪੰਜਾਬ ਗੁਰੂਆਂ, ਪੀਰਾਂ ਅਤੇ ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਹੈ। ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਮੈਨੂੰ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਅਤੇ ਬਲ ਬਖਸ਼ਣ ਕਿ ਮੈਂ ਪਾਰਟੀ ਅਤੇ ਮੇਰੇ
सूबे पंजाब की चढ़ती कला लई अणथक मेहनत कर सका। धन्यवाद। बहुत बहुत शुक्रिया आदरणीय श्री भारत भूषण आशू जी, उन्होंने अपनी पार्टी के प्रति वचनबद्धता भी दोहराई है। मैं समझदा कि आ साडे पंजाब दे साडे कांग्रेस के सारे जिन्ने वर्कर साथी बैठे ने, लीडर साहबान बैठे ने, सानू माण होना चाहिए साडे अपने जिहड़े नवयुग प्रधान ने अमरिंदर सिंह राजा बड़िंग जी, जो कि एक बहुत ही सधारण परिवार के विचों एक लाजवाब हौसला और कामयाब शक्तिशाली एक मैं कहना संबोधन जिहड़ा है एक आवाज दे विच गर्जना जिहड़ी है ओ साडे प्रधान साहिबान राजा बड़िंग जी के अंदर है। और मैं समझदा कि 2012 तो लैके हुण तक तीजी वार जिहड़ा लगातार इन्हां ने इलैक्शन जित्तिया, इन्हां दे इलाके च इन्हां दी पैठ, इन्हां दी सादगी, इन्हां दा मिलवर्तन, इन्हां दा भाईचारा, इन्हां दे परिवारां दी हर एक परिवार दे नाल सान, छोटे वड्डे दे नाल सान और लियाकत दे नाल परिवार दे नाल जिहड़ा है उसकी बदौलत अज मैं समझदा आदरणीय श्रीमती सोनिया गांधी जी का, राहुल जी का, प्रियंका जी का और सारी समुची हाईकमान का, आदरणीय चौधरी साहब का मैं बहुत धन्यवाद करदा कि तुसी सानू एक ऐसा प्रधान जिहड़ा वर्करां दे कोल खुद जाके वर्कर का हाल चाल पुछ रहा। यह पहली बार होया, असी खुद 35 तो 40 साल हो गए सानू कांग्रेस सेवा दल के साथी, इन्ना मान सम्मान हर एक फ्रंटल आर्गनाइजेशन बनने तो पहला मैं दिल दी गहराइयां मैं थोड़ा देर थोड़ा दे नहीं सकता। सारी जिन्हें लीडरशिप बैठी है सारे भली भांति जानते ने, बड़े भरा श्री डॉक्टर सतपाल प्राशर ने अपना बलिदान दिता है, मैं उस बलिदान के परिवार चो आना है। कुछ परिवार के मैंबर छड़ के भी चले गए लेकिन चट्टान वांग खड़ा कांग्रेस सेवा दल का सिपाही। यह सिर्फ पीली बदौलत, यह सिर्फ राजा बड़िंग होना साहब उन्होंने जिहड़ी एक प्रेरणा मैनू मिली, मेरे नाल इन्हां दी एक भाईचारक सांझ है, उस प्रेरणा का सदका मैं हुण बड़े आदर ते सत्कार दे नाल बेनती करांगा अमरिंदर सिंह राजा बड़िंग जी नूं, बेनती करदा कि पार्टी प्रति पहला अपनी वचनबद्धता संबोधन करनगे और उस तो बाद सारे आए हुए लीडर साहबानां दा वर्कर साथियों का धन्नवाद करनगे, पहला अपनी पार्टी के प्रति वचनबद्धता नूं संबोधन करनगे। परमा देणी अमरिंदर सिंह राजा बड़िंग जी साढ़े प्रधान साहब, जोरदार ताड़ियां दे नाल वेलकम करिए राजा बड़िंग जी का। मैं अमरिंदर सिंह राजा बड़िंग वचनबद्ध हाँ कि पंजाब प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रधान वजो मैं भारत के संविधान प्रति पूरी निष्ठा रखांगा अते पूरी ईमानदारी दे नाल देश अते पंजाब सूबे दे हर हक दी ईमानदारी नाल राखी करांगा। मैं कांग्रेस पार्टी दे मैंबर साहबान अते पंजाब वासियां प्रति ईमानदारी अते निष्ठा रखांगा अते अपने मन विच किसे प्रति कोई ईरखा अते द्वेष दी भावना नहीं रखांगा। मैं पंजाब दी अमन शांति, भाईचारक सांझ, चंगेरे वातावरण अते आर्थिक खुशहाली लई हर पंजाब वासी नूं नाल लैके चलण दी भरपूर कोशिश करांगा। मैं पंजाब वासियां विरुद्ध किसी भी तरह की वधीकी खिलाफ सांझी आवाज चुकन का जतन करांगा। मैं सब धर्मां का आदर सत्कार करांगा, पंजाब गुरुआं पीरां देवी देवतियां पैगंबरां की धरती है। अरदास करदा हां कि परमात्मा मैनू आशीर्वाद अते बल बख्शन कि मैं पार्टी अते मेरे सूबे पंजाब की चढ़दी कला लई अंथक मेहनत कर सकां। जय हिंद। हुण मैं परमादरणीय अमरिंदर सिंह राजा बड़िंग साहब और आशू जी ने बड़ा नम्रता सहित बेनती करांगा कि सामने सब तो पहला पुष्पांजलि और उस तो बाद तुसी फिर संबोधन करना है क्योंकि यह शपथ हुई है
सब तो बाद राष्ट्रगान होना है, किसी ने भी अपनी जगह तो नहीं हिलना। मैं बड़े आदर के सरकार के नाल परमादरणीय प्रधान साहब और साडे वर्किंग प्रेजिडेंट सेवा दल के साथियों को गुजारिश करांगा कि वो साडे जिहड़े महान लीडर ने जिन्होंने देश की खातर अपना बलिदान दिता है, श्रीमती इंदिरा गांधी जी, राजीव गांधी जी, शहीद आलम सरदार बयान सिंह जी, उन्होंने कुछ पल पहना के उस अमरिंदर सिंह जी राजा सानू संबोधन करेंगे और उस तो बाद राष्ट्रीय गान होगा। फिर आप सारे जिहड़े साथी है सेवा दल के सारे साथियों बेनती है कृपा करके पुष्पमाला जिन्हों ने देश की खातर कहते सेवा देश के कौम की करनी जिंदगी बड़ी औखी, सेवा देश के कौम की करनी जिंदगी बड़ी औखी, गल्ला करनिया तो ढेर सिखलिया ने जिन्हें की देश के कौम की सेवा उन्होंने लख मुसीबत चलिया ने। साडे सामने है श्रीमती इंदिरा गांधी जी का बलिदान, राजीव जी का बलिदान, शहीद आजम सरदार बेअंत सिंह जिन्होंने पंजाब की अमन शांति खुशहाली से तरक्की वास्ते अपने चीखड़े उड़ा दिते और उन्होंने अपनी कुर्बानी दी। मैं हम बड़े अदब के सरकार के नाल बड़ी नम्रता सहित बेनती करांगा साडे नामयोग प्रधान अमरिंदर सिंह राजा फरीद जी जो मंच से आन और आके एक बार साडे वर्कर साथी और लीडर साहबान संबोधन करनगे। शहीद आजम सरदार बेअंत सिंह के परिवार के साथी साडे बहुत ही सत्कारयोग गुरकीरत सिंह कोटली जी और होर साथी सारे बैठे ने। शहीद परिवार नूं नमन है, सजदा है, झुकदा है। ए दुनिया के लोगों पूजो पूजो उन्होंने इंसानों देश की खातर वार गए जो प्यारिया प्यारिया जाना देश की खातर वार गए जो प्यारिया प्यारिया जाना। मैं बड़े अदब के सत्कार के नाम बड़ी नम्रता से अपील करांगा अमरिंदर सिंह राजा फरीद जी क्यों आगे आयो लीडर साहबान का वर्कर साहबान का धन्यवाद करेंगे परमा देनी है राजा बड़ी साहब। अज के इस समागम दे विच कांग्रेस पार्टी ने सारे ही लीडर साहबान ते वर्कर साथियों मैं थोड़ा दिल दियां गहराइयां चों कांग्रेस पार्टी का और श्रीमती सोनिया गांधी और राहुल गांधी जी का और थोड़े सारिया का आपका सिर झुका के कांग्रेस पार्टी के परिवार का धन्यवाद करता हां कि आ जिहड़ा तुसीं मैनूं प्रधान बना के कांग्रेस परिवार का मुखी ते ऐसे प्रधान उलीकिया मैं थोड़ा तह दिलों धन्यवादी हां। खास करके मैं उन्हां लीडर साहबानों का धन्यवादी हां जिहड़े पहली ते दूजी कतार दे विच वैसे तो सारिया का ही बैठे ने साडे सीनियर आगू साहबान जिन्होंने आपकी जिंदगी ला के इस कांग्रेस पार्टी नूं खड़ा किया। कई परिवार ऐसे बैठे ने जिन्होंने आपके जान की कुर्बानी ला दी इस कांग्रेस पार्टी के लिए अमन शांति के लिए। मेरे अगे नमाणे नताणे उन्हां दा जिंदगी भर देख नहीं दे सकते और मैं आस करता कि इन्हां तमाम उन्हां लीडर साहबानों तो मेरे पिता समान ने कुछ मेरे वड्डे भरावां समान ने कि वह आने वाले समय दे विच सानू सेध दे के सानू अपना आशीर्वाद दे के आपदे गल ना ला के सानू रखणगे और सानू वह तरीका ते सलीका सिखाउंदे रहणगे कि कांग्रेस पार्टी ते कांग्रेस पार्टी दे वर्करां नूं किस तरह मजबूत करना है। सो ये मैं उम्मीद करता हां मेरे लीडर साहबाना तो। दोस्तों कांग्रेस पार्टी कोई सियासी दल नहीं है, ठीक है समय की तब्दीली दे नाल अजकल समा ऐसा आ गया है 21वीं सदी च असी प्रवेश कर चुके हैं। ये सियासी दल नहीं है,
कांग्रेस पार्टी 150 साल पुरानी पार्टी, कांग्रेस पार्टी एक सोच है, कांग्रेस पार्टी एक विचार है और सोच ते विचार कदे खत्म नहीं हो सकते। ये मेरा मनना है और मैं लगता तुसी भी सब लोग इस गल नाल सहमत होंगे। इन चुनौतियां ते जित प्राप्त कर लई सानू अपने आप, असी जिन्ने लोग इत्थे बैठे हैं, मैनू अपने आप 3 D फॉलो करने पैणगे, डिसिप्लिन, डेडिकेशन, डायलॉग। सब तो महत्वपूर्ण गल है अज अगर असी दोबारा फिर कांग्रेस पार्टी नूं मजबूती दे वल लैके जाना चाहुंदे, ना केवल कांग्रेस पार्टी नूं, चाहे कोई कारोबारी होवे, चाहे कोई बिजनेसमैन होवे, कोई व्यक्ति होवे, जिस व्यक्ति दे अंदर डिसिप्लिन नहीं है, जिस पार्टी दे अंदर डिसिप्लिन नहीं है, जिस कारोबार दे अंदर डिसिप्लिन नहीं है, वो वध फुल नहीं सकता। सो इस करके मैं कहा कि 3 D जिहड़े सानूं आपदे जीवन दे विच अपनाउणे पैणगे अगर असी कामयाबी वल वधना चाहुणे। दूसरा डी डेडिकेशन, कि किन्नी थोड़े च डेडिकेशन है, किन्नी लगन है, किन्नी लगन दे नाल तुसी आपदा कम संभालदे, बेशक कोई भी कीता है। सो अगर किसी भी काम दे विच डेडिकेशन आ जाए तो मैनूं लगता है कि उस काम नूं कामयाब होने तो कोई रोक नहीं सकेगा। फिर तीजा मैं क्या, डायलॉग तो मतलब है थोड़े विचार, तुहाडी गल, आम जनता की गल, लोगों की गल, कांग्रेस कार्यकर्ता की गल, कांग्रेस का जिहड़ा झंडा फड़ के चौंक खड़ा वो गरीब व्यक्ति जिहड़ा हमेशा कांग्रेस पार्टी की उच्ची सोच वास्ते लड़ाई लड़ता, कामना करता, अरदासा करता है, ओरे नाल डायलॉग ओनू पुछते थे आपस में एक मेल मिला के सब लोगों का। ये नहीं कि अगर राजा बड़ी प्रदेश कांग्रेस कमेटी का मुखिया है तो वह किसी नाल डायलॉग ना करे, वह आपके मन मर्जी की रणनीति बनावे, और अगर मैं आपके मन मर्जी की रणनीति बनावांगा तो मेरा ख्याल फिर असी कामयाबी वल वध नहीं सकांगे। यह ना केवल पार्टी च है, जे फैक्ट्री भी किसी ने चलानी है तो उहदे च भी अगर तुसी आपके तमाम साथियों नाल बैठ के डायलॉग ते एक टीम वर्क कट्ठे होके चलन की जिहड़ी कल्पना करोगे तो मैनू लगता है तुसी कामयाबी वल वध सकदे। इस 3 D बल्कि डिसिप्लिन, डेडिकेशन, डायलॉग के नाल असी एक नवेकली कांग्रेस की होड रखनी चाहते। नवेकली कांग्रेस कोई वखरा काम नहीं, इन्हां चीजां नूं अपनाउणा चाहते हैं, थोड़ी गलबात दे राही असी कांग्रेस पार्टी नूं अगे लेके जाना चाहते हैं। दोस्तों मैनू अज धन्नवाद करन वास्ते कहा गया है, मैं थोनू सारा गड़ी की उस कहानी वाल दसना चाहना जिहड़ी अपने आप दे विच हौसला दिंदी। अंग्रेज हुकमरान सरकार के अंदर साड़ी एक सिख रेजिमेंट होया करती सी, सारा गड़ी की दास्ता मैनू लगता तुसी सब ने जिहड़ी फिल्म आई सी उहदे राही सुनी होनी कि वह एक ही लोग सारा गड़ी एक टावर सीगा विचाले, 2 किलियां के विचाले। यह मेरा ख्याल 1897 की गल है, तो अफगानिया ने कबीले आलिया वो जिहड़ा टावर सी वह शीशे के राही, हालांकि डिस्टेंस कोई ज्यादा नहीं सी दोवां किलियां का, लेकिन आपस में स्नेहा देने वास्ते
जब तालमेल से हो वो टावर की महत्ता सी जिथे सिख रेजिमेंट दे वो 21 लोग जिन्हां दे हवलदार ईश्वर सिंह अगवाई कर रहे सन ते जो अफगानिया ने गल कही अफगानिया ने कही भी पहला आप टावर से हमला करिए जे टावर आपां इन्हां नूं ढहे भी कर लिया तो फिर समझो असी इन्हां किलिया ते फतेह हासिल कर लांगे क्योंकि अगर ये सुनेहा देंगे ते उरे नाल उन्हां नूं बैकअप मिलेगा ते फिर होर जिहड़ी उन्हां दी आर्मी जां फोर्स उत्थे पहुंचेगी तो जदों उन्हां ने हमला किया अफगानिया ने ते कबीले आलिया ने ते वो सिख क्योंकि पंजाब पंजाबी ते पंजाबीयत अणख और गैरतमंद लोग ने ये मर सकते ने लेकिन ना भज सकते ने ना हर सकते ने ते उन्होंने हवलदार ईश्वर सिंह की अगवाई दे विच उन्हां 21 लोगों ने इतिहास कहता मैं नहीं कहता एक किताबां कहदियां ने कि 600 लोगों ने मार गिराया ते अंतम समय तक लड़ते रहे तो उन्होंने सोचा सी कि जल्दी इन्हां ते फतेह पा लांगे ते कब्जा कर लांगे इन्ने च मगरों बैकअप मिलिया ते होर जिहड़ी साडी आर्मी वह लड़दे लड़दे शहीद हो गए साडे कोल इहो जिहियां हजारां उदाहरणां है मेरे साथियों मैं अज इस मंच तो यह कहना चाहना है कि अखीरले दम तक असी लोग लड़ांगे इस पार्टी क्योंकि यह पार्टी बहुत विशाल पार्टी है ये हजारां लोगों का लखां लोगों का खून पसीना लगे जिन्होंने अपनी शहादत दे के सिरजे सो असी अंतम समय तक लड़ते रहांगे जिवें करतार सिंह सराभा ने कहा सी करतार सिंह सराभा जी नूं जदों फांसी ते चढ़ाउण लगे तो उन्होंने कहा कि तुसी छोटी उम्र है तुहाडी तुसी रहण की अपील कर सकते हो तुहाडी फांसी जिहड़ी है उस सजा च तब्दील हो सकती है तुसी देश छड्ड के चले जाओ लेकिन करतार सिंह सराभा ने हुक्मराना नूं कहा कि मैनूं जल्दी फांसी दे फंदे ते चढ़ाओ मैं जल्दी मरना चाहना है ते दोबारा एक बार फिर जन्म लेके मैं अपने देश वास्ते शहीद होना चाहना है करतार सिंह सराभा हरां दी इस धरती दे उन्हां वारसां दी सोच सी भगत सिंह हरां दी सो बहुता कुछ ना कहना होया मैं अंत विच दोबारा फिर कांग्रेस पार्टी का राहुल गांधी जी सोनिया जी का हरीश चौधरी जी होरां दा ते मेरे तमाम ही लीडर साहबाना का ते तुहाडा अज दा इह बहुत सादा प्रोग्राम रखा गया सी क्योंकि साडी हुणे हुणे पार्टी के अंदर सानू फतवा नहीं मिलिया और असी इह सोचिया कि एक सादगी की परंपरा सानू पाउणी चाहीदी है और उस तो बाद असी आम लोगों नू साडे उहना साथियों नू जिहड़े सानू प्यार करदे आ उहना दे कोले जाके उन्हां नू मिलन दा उपराला करांगे दोबारा फिर दिल दीआं गहराइयां चों तुहाडा सारिआं दा बहुत बहुत धन्नवाद ते अंत विच उस मेरे गुरु ने जो कहा है बे अशिवा वर मोहे एहें शुभ कर्म अंते कब हो न करूं ना करूं हर सो जब जाए लरूं निश्चय करे अपनी जी करूं जय हिंद सारे ही साथियों नूं मैं बड़ी नम्रता सहित बेनती करांगा सारे लीडर साहबान आपे ही अपनी जगह उपर खड़े हो जाएंगे राष्ट्रगान वास्ते क्योंकि पहला राष्ट्रगान होएगा दो नारे होंगे उस तो बाद चार संभालिया जाएगा फिर साढ़े कुछ डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट है उन्हां नूं सन्मानित करेंगे साढ़े प्रधान साहब बहुत ही सत्कार नाल सारे साथियों नूं बेनती करांगा सारे खड़े हो जाओ राष्ट्रगान शुरू करेंगे जन गण मन आदि।
हाँ जी नहीं चौधरी भाई चन्नी सर सर आशु जी ओके Thank you.
थोड़ा जहा स्टैंड थोड़ा पिछे स्टैप इधर भी मिठा बना करो जुगाड़ काका समनीक डब्बा मिठा मिठा बेटा मिठा सिद्धार्थ मिठा डब्बा ले कैमरा नीचे दो ढिलो जी तुझे गल मान लो कर लो कर लो ना मिठा मालिक थोड़ा जहा हाथ पीछे धन्यवाद जी मैम देखना प्लीज मैम देखना
आओ कथे गुरप्रयाग सर देखियो देखे जी सर देख सर बस फोटो खींचनी हम चले गए सर असि इंटरव्यू नहीं लेंगे फोटो खींचनी बस खांदे हुए तो खांदे हुए तो खांदे हुए साहब
थोड़ा स्टैंड थोड़ा पीछे इधर भी मिठा चला करो जुगाड़ काका समनीक डब्बा मिठा मिठा बेटा मिठा सिद्धार्थ मिठा डब्बा ले कैमरा नीचे दो जी का समान कर लो ना जम्मू मिठा मालिक प्रधान आयो आयो सर थोड़ा जहा हाथ पीछे धन्यवाद जी दिन चलते रहो चिमड़ जा आओ कथे गुरप्रिया
माननीय श्री पाठ भूषण आशु जी अगर मेरी आवाज को सुनते ने बड़ी समता सर बेनती है कि मंच के उपर आ जाने जी हो आने सर मंडी प्रेजिडेंट साहब और प्रेजिडेंट साहब और हरीश चौधरी साहब जनशक्ति ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के और साढ़े पंजाब प्रदेश कांग्रेस कमेटी के इंचार्ज ने उन्होंने भी मैं गुजारिश करांगा। सब तो पहला मैं अमृतसर सारे प्रधान साहबान और साथी सारे बैठे रहे अमृतसर रूलर तो प्रधान भगवंत पाल सिंह सच्चर साहब सब तो पहला अमृतसर रूलर प्रधान सरदार भगवंत पाल सिंह सच्चर जी धन्यवाद जी जोगिंद्रपाल जगा जी अमृतसर अरविंद तो प्रेजिडेंट ने अश्विनी पप्पू जी चिंटू आज आज सारे आज सारे आज कट्ठे बोल दो नहीं ना थोड़ा मान जा बन जाए थोड़ा जा पिछड़ा वाजपेयी इस काम कर रहे थोड़ी जगह करो जी करो अश्विनी पप्पू जी प्रेजिडेंट अमृतसर अरविंद लकी वर्किंग प्रेजिडेंट नवीर सिंह बब्बी जी अमृतसर अरबन आई जाओ आई करके जी वाजपेयी आई जाओ जी कृष्ण शर्मा जी कुंजो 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 अमृतसर अरबन वर्किंग प्रेजिडेंट वो भी आ गया हाइट करके दियो हाइट करके इस तो बाद होशियारपुर प्रेजिडेंट कुलदीप कुमार नंदा जी सर लंघ जाओ पीछे लंघ जाओ पीछे लंघ जाओ बहुत जी आओ सर नवाशहर तो संदीप भाटिया जी नवाशहर तो संदीप भाटिया जी पटियाला रूरल तो गुरदीप सिंह कैमरा फोन सरदार गुरदीप सिंह जी पटियाला रूरल कपूरथला तो प्रेजिडेंट सिंह जी कपूरथला प्रेजिडेंट रमेश सिंह जी चिंटू कैमरा खींचो फोटो स्टैंड नंबर लुधियाना रूरल तो प्रेजिडेंट करणजीत सिंह गालिब साहब लुधियाना रूरल तो प्रधान करणजीत सिंह गालिब साहब पीछे लुधियाना आनंद तो अश्विनी शर्मा जी
प्रधान अश्विनी शर्मा जी आए एक एक करके पांच पीछे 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 रुको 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 सामने एक करके लवीर मेल जी आ गए जी गुरदीप सिंह जी दूर करे सामने थैंक यू फोटो कर फोटो कर अश्विनी शर्मा जी खोलना नहीं इधर रखा इधर वर्किंग प्रेसिडेंट निकी रैल जी लुधियाना अर्बन वर्किंग प्रेसिडेंट निकी रैल जी डिंपल राणा जी साढ़े वर्किंग प्रेसिडेंट ने लुधियाना अर्बन सामने राणा जी खड़े जी इतने हाँ जी वीर ने अपना अवार्ड ले लिया प्लीज आ जान मोहाली तो खन्ना तो रुपिंदर सिंह राजा गेल साहब बरनाला तो प्रेसिडेंट गुरप्रीत सिंह जी लक्की सुखपाल सिंह जी आज रूरल तो चार चार प्रेसिडेंट ने गुरदीप सिंह जी लक्की पक्को जी हो गए जी वर्किंग प्रेसिडेंट ने जगतार जी मानसा तो प्रेजिडेंट ने अशदीप गंगोवा अशदीप जी गंगोवा मानसा तो बठिंडा अर्बन तो अरुण प्रधान हांजी अरमन बठिंडा अरमन तो हांजी अरमन बठिंडा रूरल तो वर्किंग प्रेसिडेंट किरणदीप कौर बिट बठिंडा रूरल तो वर्किंग प्रेसिडेंट किरणदीप कौर बिट फरीदकोट तो प्रेसिडेंट दर्शन सौदा देखो पकड़ी देखो हरविंदर यहाँ ठीक देख रहा वर्किंग प्रेसिडेंट ने बठिंडा अर्बन तो हरिंदर टीपू ग्रोवर जी तरन तारण तो प्रेसिडेंट ने किरणदीप सिंह जी मिठा तरन तारण तो प्रेसिडेंट दर्शन सौता जी साढ़े फीसदों के पहले
दर्शन सौता जी और वाकिंग प्रेसिडेंट ने हरशरण सिंह प्रदीप चोपड़ा जी तरन तारण इस बाद तरन तारण तो ही वर्किंग प्रेजिडेंट ने राजवीर सिंह भुल्लर साहब तरन तारण भुल्लर साहब आए मोगा तो प्रेजिडेंट ने कमलजीत सिंह बराड़ साढ़े बहुत ही सरकार जो दर्शन सिंह बराड़ जी का पुत्र मोगा तो और वर्किंग प्रेजिडेंट ने परमिंदर सिंह डिंपल मोगा तो वर्किंग प्रेजिडेंट परमिंदर सिंह डिंपल चरण सिंह मुक्तसर तो चरण सिंह बराड़ साहब परमिंदर सिंह डिंपल जी वर्किंग प्रेजिडेंट मोगा हो गया जी फाजिलका तो प्रेजिडेंट ने वर्किंग प्रेजिडेंट रामबख्श कंबोज वर्किंग प्रेजिडेंट रामबख्श कंबोज राजबख्श कंबोज वर्किंग प्रेजिडेंट ने बेगचंद फाजिलका तो बेगचंद रोपड़ तो प्रेजिडेंट ने अश्विनी शर्मा जी रोपड़ तो अश्विनी शर्मा जी इस बार अश्विनी शर्मा जी रोपड़ तो अश्विनी शर्मा जी आओ पढ़ के आज जलंधर रूरल तो प्रेजिडेंट ने एक मिनट स्टेप देखिए पहला स्टेप दूंगा यार जलंधर रूरल दर्शन सिंह जी दर्शन सिंह थाली जी थाली दर्शन सिंह थाली प्रेजिडेंट ने वर्किंग प्रेजिडेंट ने अश्विन पल्ला अश्विन भला वर्किंग प्रेजिडेंट जलंधर रूरल इस बाद फतेहगढ़ साहब तो प्रेजिडेंट सुभाष सूद जी जलंधर रूरल तो वर्किंग प्रेजिडेंट अश्विन भला फतेहगढ़ साहब तो प्रेजिडेंट सुभाष सूद जी फतेहगढ़ साहब तो वर्किंग प्रेजिडेंट ने अजिंदर सिंह बिट्टू फतेहगढ़ साहब और उस तो बाद हरबंस सिंह कंधेर साहब हरबंस सिंह कंधेर जी वर्किंग प्रेजिडेंट ने फतेहगढ़ साहब तो हरमंदर बिट्टू जी रविंदर सिंह बिट्टू साहब उसके बाद हरबंस सिंह कंधेर साहब जेडे भी प्रधान साहबान आए ने क्योंकि इतने मेरे को जो टिक की उस समय बोलिया सगनू जी गुरदासपुर महेंद्रपाल सिंह जी भोला महेंद्रपाल सिंह जी भोला
प्रेसिडेंट ने सलूट तो ना बोल रहे जी, बोल रहे हैं जी। महेंद्र पाल सिंह भोला साहब प्रेसिडेंट ने सलूट दे मोहाली तो, हाँ जी एक मिनट मैं करता जी। प्रेसिडेंट ने मोहाली तो ऋषभ जैन जी, मोहाली तो ऋषभ जैन, प्रेसिडेंट ऋषभ जैन जी मोहाली, मोहाली तो ऋषभ जैन जिन आवाज करी आई जी फिर ऋषभ जैन ऋषभ जैन गुरदासपुर तो प्रेसिडेंट ने दर्शन महाजन जी, दर्शन महाजन जी गुरदासपुर तो आ गए जी। प्रेसिडेंट साहब दर्शन महाजन साहब छोटी होगी थोड़ा वर्किंग प्रेसिडेंट मोहाली तो जसवीर भोला वर्किंग, मोहाली तो जसवीर भोला वर्किंग, मोहाली तो जसवीर सिंह, जसवीर सिंह भोला जी आज सर, मोहाली तो वर्किंग प्रेसिडेंट जसवीर सिंह भोला साहब आज कर रहे हैं, जसवीर सिंह भोला जी वर्किंग प्रेसिडेंट मोहाली। ਹੋਰ ਅਗਰ ਕੋਈ ਸਾਰੇ ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਜਾਂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਸਾਹਿਬ ਖੜੇ ਨੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਦੱਸ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ, ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਤੋਂ ਰਜਿੰਦਰ ਛਾਬੜਾ ਜੀ, ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਤੋਂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਰਜਿੰਦਰ ਛਾਬੜਾ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੜੀ ਨਮਤਾ ਸਾਹਿਬ ਬੇਨਤੀ ਆ ਜਾਓ। ਔਰ ਪਰਮਿੰਦਰ ਹਾਂਡਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਆ ਜਾਣ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਔਰ ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਰਜਿੰਦਰ ਛਾਬੜਾ ਜੀ ਔਰ ਪਰਮਿੰਦਰ ਹਾਂਡਾ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਹੋਰ ਸਰ ਕਿਸੇ ਪਠਾਨਕੋਟ ਪਠਾਨਕੋਟ ਜੀ ਪਠਾਨਕੋਟ ਤੋਂ ਕਿਹੜੇ ਜੀ ਪਠਾਨਕੋਟ ਤੋਂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਨੇ ਸੁਰਜੀਤ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਰਾਕੇਸ਼ ਗੋਪੀ ਆ ਜਾ ਜੀ ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਪਠਾਨਕੋਟ, ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਰਾਕੇਸ਼ ਗੋਪੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਆ ਜਾ ਜੀ ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਪਠਾਨਕੋਟ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਦੱਸੋ ਸਾਡੇ ਜਲੰਧਰ ਅਰਬਨ ਤੋਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਠਾਕੁਰ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਆ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਜਲੰਧਰ ਅਰਬਨ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਬਲਰਾਜ ਠਾਕੁਰ ਜੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਖੜੋ ਜਾ ਜਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਬਲਰਾਜ ਠਾਕੁਰ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਸਰ ਬਲਰਾਜ ਠਾਕੁਰ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਉਹ ਮੁੰਡੇ ਪਿੱਛੇ ਆਓ ਪੱਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਪਿੱਛੇ ਕੈਮਰਾ ਆ ਬਰਨਾਲਾ ਤੋਂ ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਰਾਜੀਵ ਜੀ, ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਰਾਜੀਵ ਜੀ ਬਰਨਾਲਾ ਤੋਂ ਜੀ ਆਈ ਜਾਓ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਸਾਥੀ ਆ ਗਏ ਪਿਕਚਰ ਪਿਕਚਰ ਕਰਾ ਲੈ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਕੰਮ ਆਸ਼ੂ ਭਾਜੀ ਆਸ਼ੂ ਨਾਲ ਆਓ ਜੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਆਸ਼ੂ ਨਾਲ ਆਉਂਦੇ ਜੱਗਾ ਮਾਨ ਜੀ ਬਰਨਾਲਾ ਤੋਂ ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਨੇ ਜੱਗਾ ਮਾਨ ਜੀ ਬਰਨਾਲਾ ਤੋਂ ਜੱਗਾ ਮਾਨ ਜੀ ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਜੱਗਾ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜੇ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜਾਂ ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਸਾਹਿਬ ਅਗਰ ਰਹਿ ਗਏ ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਅਨਾਊਂਸ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗੀ। ਸਾਰੇ 145
सैरामनी चल रही, सैरामनी होगी साड़ी, एक मिनट होंगे फिर आ जाए, सेवा खड़े हैं सारे। जी देखो एक एक करके, एक एक करके टच ना पाओ जी। मैं सारे हिस्से पे और श्री हरीश चौधरी थोड़ा जहा पीछे Thank you.
चन्नी सर सर आशु जी ओके थोड़ा स्टैंड दो थोड़ा पीछे स्टैप हो जा पीछे चलो ना।